श्री कृष्ण कहते हैं, कलयुग की सबसे बड़ी सच्चाई यही है कि जो लोग सच, धर्म और नेकी निभाते हैं वही इस दुनिया को सबसे कम समझ में आते हैं। वे जितना साफ दिल रखते हैं उतनी ही बार दुनिया उन्हें कमजोर मान लेती है, क्योंकि यहाँ चमक दमक को सच से ज्यादा जगह मिलती है और अच्छाई अक्सर शोर में खो जाती है। पर याद रखना, ये जो दिखने वाली हार है ना, ये बस समय की चाल है। अच्छे इंसानों की कीमत देर से समझी जाती है, लेकिन कभी अनदेखी नहीं रहती। ईश्वर हर नेक इरादे का हिसाब बड़े प्यार से लौटाता है।